अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम अब्दुल्ला फ्रॉम आमिर ऑटो पार्ट्स। ये आज मैं केडी ऑटोज़ में आया हूँ। ये आप देख सकते हैं लैंडक्रूज़र 100 सीरीज़ है। इनके जो हैं ट्यूनिंग पार्ट्स हमने इनको प्रोवाइड किए हैं, लेकिन इस वक्त जो है ये इन्होंने ABS के लिए खोली हुई है गाड़ी। ये आप देख सकते हैं। बेसिकली ये लैंडक्रूज़र ग्रैंड है, इसको आप LJ 100 सीरीज़ भी कह सकते हैं।